एवरीवन अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास है जी T295 टैब ए 8 इंच 2019। हम इसकी LCD चेंज करेंगे। LCD टूटी हुई है, पावर बटन उसका पहले से बना हुआ है, उसको हमने छेड़ना नहीं है, सिर्फ हमने LCD चेंज करनी है। टुडे वी गॉट अ T295 टैबलेट 8 इंच 2019 Samsung. We're going to replace the LCD units. It's a combo LCD and touch. First of all, the power button, somebody made it. We're not going to touch it. First of all, we're going to remove the SIM card holder. सबसे पहले जी हम इसका SIM कार्ड रीडर उतार लेंगे। इसके अंदर मेमोरी कार्ड है, इसको साइड पे रख देंगे। अब ये आधा पहले ही खुला हुआ, अगर ना खुले तो आप इसको हीट भी कर सकते हैं, क्योंकि यूजुअली ये जो हैं गिलू के साथ लगे होते हैं। इट्स ऑलरेडी हाफ ओपन द बैक कवर, सो वी गोइंग टू स्टिक आवर नेल्स और एनी टूल। if it doesn't open easily, you can heat up from the side, because mostly they come with the glue on the side. All around go through like that. चारों तरफ से इसको खोलेंगे तो ये खुल जाएगा जी। ऐसे खुल गया ये। बैक कवर इसका साइड पे रख देंगे। we'll put the back cover aside. Now we going to open the screws 1 2 3 4 screws, and then we also gonna remove the battery over there. So ये 4 स्क्रू हम उतारेंगे, 1 2 3 4, क्योंकि ये फ्लेक्सी जो है, अगर आपको नज़र आ रही है, ये फ्लेक्सी LCD के साथ कनेक्टेड है। This flexi is connected to the LCD. That's why we're removing the screws. Now we're going to remove the battery. अब हम बैटरी उतारने के लिए ये 2 स्क्रू खोलेंगे। इसकी प्लेट लैदा हो जाएगी। We'll separate the plate from the board to remove the battery. That's battery उतर रही है अब जी। That's the main flexi of the LCD. We're going to remove that. It goes underneath the battery. ये बैटरी के नीचे से होके जाती है, और इसकी बैटरी उतारने के लिए हमें, जैसे वो आईफोन के नए आए हैं स्टिकर लगे होते हैं, वो गिलू लगा होता है जो पुल करना पड़ता है बाहर। ध्यान से ज़रा फ्लेक्सी ना टूट जाए। We need to pull these glue sticks, that strips basically. It's same thing like your iPhone. Be careful that you don't break this. I'm going to loosen it up and remove it. So I was telling you that we need to pull this out like iPhone batteries. iPhone की बैटरी की तरह इसको बाहर निकालना है, ताकि इसकी बैटरी उतर जाए। आप इसको पुल करेंगे तो ये निकल आएगा बाहर। If you pull it out nicely, slow and nice, it will come out. Sorry about that shaking. Now we're going to pull the other one out also. दूसरा भी हम इसी तरह निकाल लेंगे। अच्छा, जब ये दोनों निकल आएंगे तो बैटरी ऐसे निकल आएगी। Once these two are out, those strips, glue strips, it will come out very easy. We'll put the battery aside. बैटरी को हम साइड पे रख देंगे जी। अब हम इसका ये उतार लेंगे यहाँ से रिंगर वगैरह जो कवर कर रहा है। Now we'll take out, there are the 2 screws, 1 2 3 screws है। We'll remove those screws. हम ये स्क्रू उतार के तो इसको ऊपर से उतार देंगे। Once these screws are out, we can just simply pull it up. जब ये स्क्रू खुल जाएंगे तो ये आसानी से उतर आना चाहिए। थोड़ा सा तंग कर रहा है, ढीठ बना। और भाई साहब यार सब्सक्रिप्शन दे दो, बड़ी मेहरबानी, सब्सक्रिप्शन चाहिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड वॉच द वीडियोज़ मैन, आई नीड सब्सक्रिप्शन। Okay, once that is out, we going to pull up this strip. जब ये उतर जाता है जी तो हम ये स्ट्रिप निकाल लेंगे नीचे से। LCD की ग्लूड है, और ये हम इसको ऐसे कर लेंगे। अब LCD की बारी है। Now we'll flip it and we'll remove the LCD. अब हम LCD उतारेंगे, इसको गर्म करेंगे। ये टूटी हुई है सारी की सारी। इसको 250 280 पे गर्म कीजिए। ये वाली तो टूटी हुई है तो मुझे इतना कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज द स्क्रीन इज़ ब्रोकन, सो आई एम गोइंग टू हीट अप फ्रॉम ऑल अराउंड। यू शुड हीट इट अप 250 280. So let's heat up a little bit.
once you have heated it enough, you can just simply enter through some opening. जब ये गर्म हो जाए जी तो आप किसी साइड से इसकी ओपनिंग देख के तो इसको खोल सकते हैं। मेरी चूँकि कंप्लीट कॉम्बो दोनों चीज़ें टूटी हुई हैं तो मैं तो इसको उधेड़ने की कोशिश करूँगा। और भाईजान ने सब्सक्राइब कर लो यार, ताड़ी मेहरबानी यार। एंड जस्ट सिंपली गो थ्रू ऑल अराउंड, हीट इट अप मोर इफ़ यू नीड टू। इसको अगर और गर्म करने की ज़रूरत पड़ती है तो जी कीजिए और इसको सारे को उतारिए साइडों से। मैं वीडियो लंबी नहीं करना चाहता इसलिए मैं पॉज करूँगा। ये जी इसकी एलसीडी पूरी उतर आई है, आप ये देख सकते हैं। और ये इसके जो बाकी पीसेस थे, ये कैमरा वाली साइड पे थोड़े थोड़े जो थे, ये थोड़ा थोड़ा हीट करके उतर आया था। The whole LCD is out, you can see there, and the remaining pieces that were stuck around the corners, I had to heat up a little bit and then they came off easily also. So now we're going to put the new LCD and test it. अब हम इसमें नई LCD लगाएंगे तो इसको टेस्ट करेंगे जी। ले जी अब देखें कि इसकी ब्राइटनेस वगैरह से हम चेक कर सकते हैं। और साइड, क्योंकि इसके ऊपर पासवर्ड लगा हुआ है, कस्टमर बता के नहीं गया, तो हम इसको सिर्फ ऐसे ही चेक कर सकते हैं। एलसीडी हमारी चल रही है, अब हम इसको बंद करेंगे। यू कैन सी दैट एलसीडी इज़ वर्किंग। यू कैन डायल एमरजेंसी, यू कैन चेक ऑन द साइड ऑल्सो, on top as well, adjusting the brightness. So we tested it already. Now we're going to close it. It has a pattern, so I can't go more than that. In there it's charging, so now I'm going to close it. First of all, we'll make the base for the battery and then we'll put the glue, because this one, because of this strip we can't put the glue later. So I'm just gonna put the double side tape here so it can stick the battery. पहले हम बैटरी की बेस बनाएंगे। यहाँ डबल साइडेड टेप लगाऊंगा ताकि बैटरी बैठ जाए, और साथ ही इसके ग्लू लगाऊंगा। ग्लू हम बाद में नहीं लगा सकते स्ट्रिप की वजह से कि एलसीडी को मूव नहीं होने देती। तो अभी मैं इसको B7000 ग्लू लगाऊंगा और यहाँ मैं डबल टेप लगाऊंगा ताकि बैटरी बिठा सकें हम। ये डबल साइडेड टेप मैंने लगा दी, लेकिन इसके ऊपर से स्टिकर बाद में उतारूँगा। अब मैं इसके ऊपर ग्लू लगाने लगा हूँ चारों साइडों के ऊपर। पॉज कर दूंगा यहाँ पे मैं। आई एम जस्ट गोइंग टू पॉज द वीडियो, आई जस्ट नीड टू पुट द ग्लू ऑल अराउंड। डबल साइडेड टेप आई हैव ऑलरेडी पुट इट, आई विल रिमूव इट वंस आई फिट द एलसीडी। ले जी ग्लू लग गया अब हमारा चारों तरफ। अब हम इसकी एलसीडी बिठा देंगे। आई पुट ग्लू ऑल अराउंड, नाउ आई एम गोइंग टू पुट द एलसीडी so it can stick. Now we're going to put the main LCD connector. अब हम main LCD connector लगा देंगे इसको। Now we're going to put the bottom flexi. अब नीचे वाली flexi लगाएंगे इसकी। टेस्टिंग मैंने पहले कर ली हुई है। We already have tested it, so I'm just gonna close it and leave it like that. Now I'm going to peel off this double-sided tape. अब ये double-sided tape जो है इसकी हम उतारेंगे लाइनिंग ताकि ये स्टिक कर सके। Please subscribe my channel, my brothers, and watch my videos. I need subscriptions. मेरा यार सब्सक्रिप्शन दे दो भैया, देखते हो तो सब्सक्राइब भी किया करो। So once these all are out, we're going to stick the battery. जब ये सारे उतर आएंगे तो हम इसको बैटरी लगा देंगे वापस इसकी जगह पे और कनेक्ट कर देंगे। Now we're going to put we're going to do it quick so we can put some cushion around it. One, two, three black screws and those big one, and then we're going to put this plate quickly.
ये 3 काले स्क्रू जो उतारे थे और वो बड़े वाले, और ये फिर प्लेट लगाएंगे। ये जी आखिरी स्क्रू प्लेट का लगा रहे हैं हम। और ये तार को बचा के ज़रा, ये किसी और ने जुगाड़ लगाया हुआ है। लास्ट स्क्रू I put it. Now we're going to put the back cover. This is how we replace the LCD on T295 Samsung Tab A 2019. Please subscribe my channel, watch my videos, share them. तो जैसे जी हम इसको चेंज करेंगे LCD को 2019 Tab A 8 इंच ये है। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी वीडियो। जितना कोशिश हो सकता है छोटी वीडियो बनाता हूँ। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, शेयर कीजिए, दोस्तों को बताइए। थैंक यू वेरी मच। अंटिल नेक्स्ट टाइम, गुड बाय। अगली मॉडल तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फिर मिलेंगे।